पालघर लोकसभा सीट जी सुरक्षित सीट आहे श्री सी प्रकाश कृष्णा निकम ह्यांना उमेदवार म्हणून भारतीय जनता पक्षाने डिक्लेअर केलं आहे अशी माहिती सोशल मीडियावर सगळीकडे फिरत होती रात्री जवळपास साडे अकरा वाजता आमच्या ग्रुपमध्ये हा व्हायरल लेटर आला आणि त्यानंतर आम्ही मरीन ड्राईव्ह पोलीस स्टेशनला एक फॉर्मल कंप्लेन दिली रात्री दोन वाजता कारण अजून पालघर सीट ही डिक्लेअर नाही झाली आहे आणि महायुतीमध्ये ही सीट भाजपला जाणार किंवा शिवसेनेकडे जाणार हा अजून फायनल नाही झाला आहे म्हणून मुद्दाम एक दोन्ही पक्षात टेड निर्माण करण्याकरिता ही कारस्थान केली गेली आहे म्हणून काल रात्री मरीन ड्राईव्ह पोलीस स्टेशननी एफआयआर क्रमांक एटी सेवन ऑफ टू थाउजंड ट्वेंटी फोर अंडर सेक्शन फोर वन नाईन फोर सिक्स्टी फाय फोर सिक्स्टी एट फोर सेव्हन्टी वन ऑफ आय पी सी एफ आय आर रजिस्टर केलाय अनोळखी इस्माबद्दल आणि इन्व्हेस्टिगेशन आणि तपास याचा सुरू झाला आहे म्हणजे हे मुद्दाम केलं गेलं आहे की काहीतरी प्लॅनिंग होती याच्या मागे ह्याचा कट उघण्याकरिता हा एफ आय आर केला गेलाय आणि ह्याची इन्व्हेस्टिगेशन तपास मरीन ड्राईव्ह पोलीस स्टेशनमध्ये एपीआय कदम करत आहे दोन्ही पक्षात एक टेंड निर्माण करीता करण्याकरिता कारण ह्याच्यावर जे नाव दिलं आहे ते प्रकाश कृष्णा निकमचं नाव आहे ते जिल्हा परिषदेचे अध्यक्ष आहेत तिथे आणि शिवसेना एकनाथ शिंदे गटाचे पदाधिकारी आहेत त्यामुळे दोन्ही पक्षात टेंड निर्माण करण्याकरिता हा ही कारस्थान केली गेली आहे ज्यांनी तुम्हाला ही माहिती दिली आहे हा त्यांच्याच कट असेल त्यामुळे हा टेन निर्माण करण्याकरता केला आहे असं मला वाटतं महाविकास आघाडीचं कारस्थान असेल कारण आमच्या कार्यकर्त्यांमध्ये संभ्रम निर्माण हो त्यासाठी हे केलं गेलं असं वाटतं मला परसो रात को सोशल मीडियावर हमारे राष्ट्रीय महासचिव अरुण सिंह जी के सिग्नेचर्स के साथ एक भारतीय जनता पार्टी केंद्रीय कार्यालय के लेटर हेड पर लोकसभा पालघर के उम्मीदवार के रूप में श्री प्रकाश कृष्णा निकम इनको डिक्लेयर किया गया है ऐसा एक पत्र सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा था जबकि पालघर लोकसभा की सीट अभी तक आ, किस पक्ष को जाएगी ये अभी तक फाइनल नहीं हुआ है और अभी तक उसकी कोई घोषणा नहीं हुई है तो किसी न किसी ने जो है दोनों भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना के बीच में तो एक प्रॉब्लम क्रिएट करने के लिए इस तरह का फौज किया हुआ पत्र सोशल मीडिया में वायरल किया है उसके अगेंस्ट में हमने मरीन ड्राइव पुलिस स्टेशन में रात को दो बजे कंप्लेन फाइल किया था कल जो है मरीन ड्राइव पुलिस स्टेशन ने एफआईआर क्रमांक सत्तासी अब 2024 के रूप में एफआईआर रजिस्टर की है जो आईपीसी फोर वन नाइन फोर सिक्सटी फाइव फोर सिक्सटी एट और फोर सेवेंटी वन के तहत जिस व्यक्ति ने भी ये फोर्ज पेपर तैयार किया है और जिस व्यक्ति ने भी इसको सोशल मीडिया पर वायरल किया है उसके खिलाफ कार्रवाई करने के लिए रजिस्टर किया है और इसका इन्वेस्टिगेशन एपीआई कदम कर रहे हैं और इसमें तह तक जाकर किस उद्देश्य से यह फोर्जरी की गई किस उद्देश्य से यह नाम डिक्लेयर किया गया क्योंकि जिस शख्स का नाम इस पर लिखा गया है वो शिवसेना के पदाधिकारी है और वहां पर जिला परिषद के अध्यक्ष है इसलिए जान भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना के बीच में प्रॉब्लम क्रिएट करने के लिए इस तरह की कार्रवाई की गई है तो कहीं न कहीं इस कार्रवाई को ओपन करके इसमें कौन कौन से लोगों का सहभाग है और किस कारण से किया गया है इसको निष्कर्ष तक पहुंचने के लिए कल हमने एफआईआर कराया है कहीं कहीं आपस में में रंजिश पर पर का करा रहे बिल्कुल कहीं ना कहीं हमारे कार्यकर्ताओं के बीच में संभ्रम पैदा करने के लिए नेताओं के बीच में एक संभ्रम पैदा करने के लिए इस तरह की इस तरह की चीज की गई है क्योंकि ये लेटर हेड अगर आप देखेंगे या सिग्नेचर देखेंगे तो बहुत बारीकी से किया गया काम है ये कोई ऐसा ही ऑर्डिनरी काम नहीं किया गया है तो कहीं ना कहीं इसमें कोई ना कोई पार्टी का इन्वॉल्वमेंट होगा ऐसा हमें लगता है नहीं बिल्कुल उनसे संपर्क हुआ है और उनका ऐसा इसमें कोई सहभाग नहीं है अब पुलिस को पता कर रही है कि किस व्यक्ति ने इस चीज को किया है धन्यवाद Thank you.